एक समय की बात है। एक घने से जंगल में 4 गाय रहती थी। एक सफेद, एक नीला, एक लाल और एक पीले रंग की थी। जंगल में चारों गाय एक साथ ही रहती थी। एक दिन जब वह घास खाने गई तो एक शेर की नजर उन पर पड़ गई। शेर गायों की तरफ बढ़ने लगा। भागने में ही भलाई समझा। अब शेर रोज उन पर नजर रखने लगा। कुछ दिन बाद गाय में कुछ बात को लेकर बहस हो गई। अब शेर को तो इसी मौके की तलाश थी और इसी तरह एक एक करके सभी गाय को मार डाला।